जितने भी नेजल सिम्टम वाले बच्चे होते हैं जिनको नाक से रेशा आता है, नाक बंद रहता है, कोई जो भी प्रॉब्लम है, नाक से खून आना। अच्छा हाँ, एक और चीज़ मैं बताना भूल गया, हमारे पास बहुत कॉमन है कि माएँ ये समझती हैं कि जिन बच्चों के नाक से खून आता है वो कहते हैं गर्मी की वजह से आ रहा है। इट इज़ नॉट द हीट, इट इज़ एडिनॉइड्स। 80% के एडिनॉइड वाले बच्चे नाक से थोड़ा बहुत खून फेंकते हैं कभी कभार। और यस, डिहाइड्रेशन इज़ वन कॉज, यस ड्राइनेस इज़ वन कॉज, लेकिन दिस नीड टू बी चेक। तो ट्रीटमेंट के तो मैं आपको सिर्फ बताना चाहता हूँ कि यूजुअली लोग जो पीडियाट्रिशियन और हम लोग नेजल सिम्टम के लिए एंटी एलर्जिक देते हैं, नेजल स्प्रेज देते हैं, विच इज़ राइट। लेकिन इफ देयर इज एडिनॉइड्स तो देन दिस इज ऑफ नो यूज़। अगर आपका बच्चा ब्लीड कर रहा है और आपका बच्चे के नाक बंद है, पहले उसको चेक कराएं। अगर एडिनॉइड्स नहीं है तो यस वी हैव ट्रीटमेंट, वी हैव कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट। दैट मीन्स कि हमें मेडिकल ट्रीटमेंट है कि हम उसको लंबे अरसे के लिए 6 वीक्स और 4 वीक्स के लिए एक अच्छी एंटी एलर्जिक पर रखते हैं, उसकी डाइट को इम्प्रूव कराते हैं, उसको एक्सरसाइज कराते हैं, क्योंकि एक्सरसाइज आई थिंक सारी बीमारियों का जो जड़ जो ठीक करेगा वो है एक्सरसाइज। अपने बच्चों को ज़रूर रनिंग वाली एक्सरसाइज में और स्टेमिना बिल्डिंग एक्सरसाइज में कराया करें, बिकॉज उससे ब्रीदिंग ठीक होती है और आपके ऑक्सीजन लेवल्स ठीक होते हैं। देन वी हैव नेजल स्प्रेज जो बच्चों के आ रहे हैं, वी हैव हर्बल, वी हैव ऑर्गेनिक स्प्रेज एंड वी हैव स्टेरॉइडल स्प्रेज। दैट डिपेंड्स अकॉर्डिंग टू द ट्रीटमेंट कि व्हाट योर चाइल्ड इज सफरिंग फ्रॉम। बट कमिंग टू एडिनॉइड्स, प्लीज़ वो सर्जिकल है, उस सर्जरी से मत डरें, उसको करवाएं। इट्स nowadays it's a 10-minute surgery, it's a day care surgery. Your child will go home in the evening after the surgery and you will see the effects, the good effects after like 3 to 6 months कि जब उसका नाक खुल जाएगा। अगर उसके साथ टॉन्सिल भी खराब है तो उसको भी निकलवाएं, मत डरें टॉन्सिल निकालने से, बिकॉज इफ योर चाइल्ड हैज़ अ बैड थ्रोट फॉर अबाउट लाइक 4 एपिसोड्स इन 1 ईयर, इसके ऊपर बहुत बड़ी रिसर्च आई हुई इंग्लैंड में और वहाँ पे हम जहाँ पे करते थे वो ये बताया गया है कि अगर एक बच्चे का साल में 4 दफ़ा गला ख़राब होता है या उसने स्कूल से छुट्टी की है 7 छुट्टियाँ बिकॉज ऑफ थ्रोट, दे रिमूव टॉन्सिल्स। उसकी वजह है कि जो एंटीबायोटिक आप खा रहे हैं, जो आप एंटी एलर्जिक ले रहे हैं, वो नहीं सही उस बीमारी को जिस्म से निकालें, क्योंकि टॉन्सिल अगर वो है इट्स अ पैरासाइट, इट विल ईट योर बॉडीज, योर चाइल्ड बॉडीज न्यूट्रिशन। वो वीक से वीक होता रहेगा, वो बाहर से बजाय तो बिल्कुल ठीक रहेगा लेकिन उसकी इम्यूनिटी खत्म होना शुरू हो जाएगी। ही विल बी इल आफ्टर एवरी 2-3 months, हर वक्त उसको नजर आ जाएगा, हर वक्त उसका गला खराब रहेगा। डोंट गिव एंटीबायोटिक्स टू योर चाइल्ड इफ यू आर नॉट कंफर्म विद द डिजीज। प्लीज स्पेशलिस्ट के पास जाएं, पीडियाट्रिशियंस के पास जाएं, ENT के पास आएँ, जो जिसकी फील्ड है। और एक और चीज़ मैं बताऊं कि ENT जो है फील्ड वो है फ्रॉम बर्थ टिल एंड। ऐसा नहीं होता कि बच्चे का नाक बंद है 6 महीने का पीड्स के पास जा रहे हैं और हमें नहीं पता। वी आर ट्रेंड फ्रॉम 0 till death कि एक बच्चे का 2 दिन के बच्चे का भी नाक बंद है तो वी आर ट्रेंड फॉर इट, हमें पता है वो क्यों बंद है, उसके गले खराब हो रहे हैं, हमें पता है वो क्यों बंद है। तो ट्राई टू चेंज द क्राइटेरिया एंड गो टू अ स्पेशलिस्ट फॉर ट्रीटमेंट ऑफ स्पेसिफिक डिजीज